दक्षिणी गाय पर हल्दी की गांठ, ये माँ के दूध में या गाय के दूध में घिस करके देने में बच्चों को सर्दी से बचाव भरपूर। कितने टाइम देनी है? सुबह शाम। कितनी मात्रा में देनी है? जान दादा वही 1-2 ग्राम, मतलब दूध में घिस के दे देना 2-3 ग्राम। कितने कितने महीने बच्चे तक के? 1 मास से 1 साल तक के बच्चे। 1 साल से लेके एक 1 महीने महीने के से लेके 1 1 साल साल तक के बच्चे को दे सकते दे सकते हैं। इसमें कौन सूखी खांसी, निमोनिया और हो। हाँ सूखी खांसी, निमोनिया, सीने में घर की आवाज़ आना, हाँ बलगम आनी, हाँ, जुकाम होनी, हाँ यही बच्चों के उल्टी, हाँ ये सारी समस्याओं में, हाँ सारी समस्याओं में काम आने वाली। सर्दी में हाँ सर्दियों का या मतलब क्या है ना, या मौसम जब चेंज होता है, ठंड आती है तब, हाँ उसमें भी काम करेगा। बारिश के मौसम में भी। हाँ अच्छा मौसम चेंज होने पे तो बहुत ज़रूरी ध्यान से देना है इन चीज़ें। अच्छा, खांसी, निमोनिया। हाँ चलो ठीक।